नमस्कार साथियों। आज हम घर पर ही रात को एक बसम बनाने के लिए रखी है जो कि खांसी की दवाई है और ये सुबह तक तैयार होगी। हमने इसके अंदर रख दी है अपनी जड़ी बूटियाँ और चारों तरफ उपले रख दिए हैं और फिर सुबह देखेंगे इसको। ये खांसी की बहुत ही अच्छी दवाई बनेगी। सूखी खांसी, गिल्ली खांसी, कुत्ता खांसी, जैसी भी खांसी हो, हर प्रकार की खांसी में ये काम करेगी। तो अभी हमने इसके चारों तरफ उपले लगा दिए हैं। तो धन्यवाद साथियों।